माझा मेंढपाळ आम्ही त्याचे मेंढरे हिरव्या पुरणात आम्हाला। अरे भाई, आज तो सेठ पगार पानी करता है क्या नहीं, आज देखते हैं हम लोग। चलो देखते हैं, चलो। ए भाई लोग इधर आओ, मैं एक नया गाना बनाया हूँ, परमेश्वर के लिए तुमको सुनाऊंगा। चलो हम लोग बैठ के गाना तो सुनते हैं। येशू माझा मेंढपाळ आम्ही त्याचे मेंढरे हिरव्या पुरणात। अरे यार, तुम लोग इधर बैठ के गाना सुन रहे हो, उधर आके राक्षस आके मुगलट मचा रखा है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है गोलिया। उसका हाइट क्या है? वो आके लंबा चौड़ा 9 फुट है। मैं महाबली हूँ, कौन है मेरे साथ लड़ाई करने वाला? मैं इस्राइल को चैलेंज करता हूँ, कोई माकेलाल है क्या मेरे साथ लड़ाई करने वाला? अगर मैं हार गया तुम्हारे घर पे नौकर बनूंगा, अगर तुम हार गए तो मेरे घर पे नौकर बनोगे। मैं उसको मारूंगा। हम मजबूत होके हम डरता हूँ, तुम छोटा होके उसको मारने को जाएगा क्या? परमेश्वर की दया से मैंने भालू और शेर को मारा है, ये अन्य जाति भी वैसा ही होगा। क्या मैं कुत्ता हूँ क्या मुझे डंडा लेके मारने आए हो? मैं तुम्हें मार के तुम्हारे मांस कुत्ते को कौवा को खिलाऊंगा। तुम कौन हो तो परमेश्वर की सेना को ललकारे हो? तुम तो तलवार से आए हो, मैं तो परमेश्वर के नाम से आया हूँ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ।